देखो वेदर चेंज हो रहा है, उस सबको कफ कोल्ड स्मोक की वजह से बहुत हो रहा है। चलो एक रेसिपी तैयार करते हैं जो इसमें बहुत ही इफेक्टिव होती है। पहले पैन लीजिए और उसमें पानी डालिए। और ये कोविड में भी या कुछ डेंगू हो, सब में बहुत इफेक्टिव है। ये है हल्दी, ये दालचीनी है, ये मुलट्ठी है और ये है तेज पत्ता। सबसे पहले हम दालचीनी है वो पानी में डालेंगे। उसके बाद तेज पत्तर जो है हम वो पानी में डालेंगे। और जो हल्दी है उसे हम अच्छी तरह से कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने से पूरा इफ़ेक्ट जो होता है हल्दी का वो पानी में चला जाता है और बहुत अच्छा, बहुत बेनिफिट देती है क्योंकि एंटीसेप्टिक भी होती है। और ये है मुलट्ठी। मुलट्ठी गले के लिए, थ्रोट के लिए, खांसी के लिए बहुत ही अच्छी है। अब इसे भी हम थोड़ा सा कूट के थोड़ा पानी में डाल देंगे। अब इसे हम अच्छी तरह से बॉईल होने के लिए, ये देखो मैंने हल्दी भी इसमें डाल दी है। अब मैं इसको बॉईल होने के लिए अच्छी तरह से बॉईल होने के लिए रख दूँगी। अब ये बॉईल होना शुरू हो गया, देखो देखो कितनी अच्छी तरह से बॉईल होना शुरू हो गया है। जब ये अच्छी तरह से बॉईल हो जाएगा तो एक कप लीजिए, कप में इसे छान लीजिए। छानने के बाद इसे जब ये छन जाए तो इसे एक लेमन लीजिए और इस पानी में उस लेमन को निचोड़ दीजिए। लेमन होता है विटामिन सी होता है और इम्यूनिटी हमारी गेन करता है। वो जो कफ कोल्ड स्मोक की वजह से या वेदर की वजह से, डस्टी वेदर की वजह से है, जल्दी से रिलीफ होती है। ये बहुत ही अच्छा एंटीसेप्टिक है, पेट के लिए भी बहुत अच्छा है ये। अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो